उत्तराखंड में मौजूद एक आश्रम है जो कि शिप्रा नदी के किनारे पर स्थित है। ये मंदिर हनुमान जी के परम भक्त बाबा नीम करोली महाराज को समर्पित है। ये इतना फेमस मंदिर है कि यहाँ पर बाबा नीम करोली महाराज के दर्शन करने के लिए लोग देश विदेश से आते हैं। ये जगह इतनी फेमस है कि यहाँ पर एक समय तो मार्क जगरबर्ग भी दर्शन करने के लिए आए थे, बल्कि एप्पल कंपनी के संस्थापक ने भी इस जगह पर आकर मत्था टेका था। रिसेंटली विराट कोहली और अनुष्का शर्मा भी कैची धाम में दर्शन करने पहुंचे थे। इस जगह पर हनुमान जी को समर्पित एक मंदिर भी है। वहीं परिसर में बाबा नीम करोली जी का मंदिर भी है और प्रार्थना कक्ष भी बनाया गया है। चलिए दोस्तों, अब सबसे पहले जानते हैं कि आप कैची धाम